हेलो मिस्टर मंटू भाई, आपके बेस्ट फ्रेंड का कॉल आया है जी, कृपया बात कर लीजिए ना। मंटू भैया प्लीज़ पिकअप द कॉल। आपके किसी खास फ्रेंड का कब से कॉल आ रहा है, कृपया फ़ोन उठा लीजिए, क्योंकि वो कॉल कर कर के परेशान हो रहा है। मंटू भाई अगर आपके पास 1 मिनट समय हो तो प्लीज़ बात कर लीजिए, किसी को अर्जेंट बात करनी है आपसे। मंटू भाई